व्हाट्स अप गाइस, दिस इज गुरु मान। आज हम कवर करेंगे कफ, साइनस, सोर थ्रोट, स्नीजिंग, आपको जो फ्लू होता है, कोल्ड होता है, उसके दौरान एक्चुअली क्या करना चाहिए, किस तरह से आपकी डाइट होनी चाहिए, क्या अवॉइड करना है, क्या आपको ऐड करना है, जो हम बात करेंगे। देखो, जो ये सीजनल बीमारियां होती है, अक्सर 4 तरह के सीजन होते हैं। स्प्रिंग है, फॉल है, समर है, विंटर है। इस सीजन के आने और जाने के दौरान अक्सर ही बहुत सारे लोग जो है इससे सफर करते हैं, जिससे ऑलमोस्ट 2 से 5 दिन तक लोग बीमार रहते हैं, उनका सिस्टम खराब हो जाता है, विच इज वेरी ऑफन, बहुत ज्यादा लोगों को होता है। या आपको फ्लू चल रहा है और फ्लू से आप भी इन्फेक्टेड हुए हैं, जिससे आप भी बीमार हैं। उसके अंदर हो सकता है कोल्ड, आपको जुकाम हो गया, आपको बुखार हुआ है, आपको खांसी लगी है, आपका सोर थ्रोट है, उसके साथ साथ अदर इन्फेक्शंस आपको होती है। रनिंग नोज बहुत क्रेजी, लॉट ऑफ पीपल हैव रनिंग नोज बिकॉज आपकी बॉडी, आपका इम्यून सिस्टम इफेक्ट हुआ है, बैक्टीरिया या वायरस ने इफेक्ट किया है, फ्लू आपको मिला है। उसके बारे में बात करेंगे। उसके दौरान आपको क्या करना चाहिए। अगर आप जिम जाते हैं, सही खाते हैं, तो जो ऐसी चीजें हैं सीजनल जब चेंज होते हैं, तो हर एक को ये चीज हो सकती है। इसमें कोई ये नहीं है कि बहुत बंदा सही खाता है कभी बीमार नहीं होगा, ऐसा कुछ नहीं होता। अगर आपका इम्यून सिस्टम वीक है तो आपको उस बुखार या उस फ्लू से ठीक होने में टाइम लगेगा, 5 दिन, 7 दिन, 8 दिन। और जिसका इम्यून सिस्टम ठीक है वो ऑलमोस्ट 1 से 2 दिन के अंदर ठीक हो जाता है। लेकिन हर कोई बीमार होता है, नो मैटर दुनिया में कितनी भी अच्छी डाइट है, कितना भी सही है, लेकिन एक बीमार ऐसी है, लोग साल में एक बार हो जाते हैं, इट्स फाइन। तो उसके बारे में कवर करेंगे। उस दौरान आपको क्या करना चाहिए, क्योंकि अक्सर लोग डॉक्टर की हेल्प लेते हैं उसके दौरान, जो कि ठीक है, लेकिन अगेन आपको यहां पर आपने खुद चीजें देखनी है। अगर आपको लगता है कि आप जो भी ट्राई कर रहे हैं काम नहीं कर रहा, 1 दिन 2 दिन निकल चुके हैं, देन डेफिनेटली आप डॉक्टर के पास जाएं, चेकअप करें कि ब्लड के अंदर एक्चुअली क्या है, किस तरह का वायरस है, ताकि आप कोई मेडिकेशन अगर आपको वहां पर मिल पाए। लेकिन अगर आप जो सीजन चेंज होने के दौरान बीमार होते हैं, तो उसमें आपको ज़्यादा दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है, आपको सिर्फ रेस्ट करने की ज़रूरत है। आपकी बॉडी को रेस्ट चाहिए। तो अगर आप रेस्टलेस रहेंगे तो कोई उसमें फ़ायदा नहीं होगा, उल्टा आपकी जो बीमारी है, जहाँ बीमार है, आपके और दिन ऐड होते जाएंगे और रिकवरी डिले हो जाएगी। आपने ध्यान रखना सबसे पहले कि जब आप बीमार हैं, किसी भी तरह का, चाहे कोल्ड है, कफ है, खांसी है, सोर थ्रोट है, फीवर है, रेस्ट, द वेरी फर्स्ट थिंग यू शुड डू इज रेस्ट। इसका मतलब है कि अगर आप जिम जाते हैं तो आई सजेस्ट यू टू जस्ट टेक डे ऑफ। 2 दिन ऑलमोस्ट ऑफ रखें और उसके दौरान अपनी डाइट के अंदर सबसे पहले आपने टर्न करना है। यू हैव टू मेक यू टर्न, यू हैव टू अवॉइड ईटिंग शुगरी फूड। सबसे पहले इंपॉर्टेंट काम है, जब भी आप बीमार हो अपनी बॉडी को शुगर ना दें। शुगर आपके इम्यून सिस्टम को और वीक करेगी। शुगर, क्योंकि अगर आपको स्वीट टूथ है, अगर आप शुगर के आदी हैं, तो आपको वहां पर कट करनी पड़ेगी शुगर, नहीं तो आपका इम्यून सिस्टम और वीक होता जाएगा। क्योंकि आपका सिस्टम वीक है, जो बैक्टीरिया है, जो वायरस है, जो फ्री रेडिकल आपकी बॉडी के अंदर बने हुए हैं, उसने आपके सिस्टम को स्लो कर दिया है। नाउ इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, यू हैव टू ईट केयरफुली। इसका मतलब है तली हुई चीजों से को दूर रखें, ज्यादा शुगरी फूड, पैक्ड फूड को दूर रखें, घर का सिंपल खाना ऐड करना है। उसके साथ साथ आपको रेस्ट बहुत जरूरी है। मेक श्योर आप सोएं, रेस्ट लें। रेस्ट का मतलब ये नहीं कि आपने टीवी देख रहे हैं, आप घर के अंदर भी हैं लेकिन काम कर रहे हैं। यू हैव टू मेक श्योर यू कंप्लीट बेड रेस्ट। बेड रेस्ट का मतलब ये नहीं कि आप 24 घंटे बेड में होंगे। यू हैव टू स्लीप 7-8 आवर्स। अगर आप देर तक जाग रहे हैं, आप ठीक नहीं है, और आप 2 बज गए, रात के 3 बज गए, आप फोन पर लगे हुए हैं, कंप्यूटर यूज कर रहे हैं, देन यू गॉट टू वेट गाइस, होल्ड ऑन। आप वहां पर ऑलमोस्ट 1-2 दिन छोड़ दो, रेस्ट करें, फोन ऑफ करें, जस्ट स्लीप, दैट्स इंपॉर्टेंट। रेस्ट जरूरी है। दिन में भी आप रेस्ट करें जितनी हो सके। जिम, वैसे मैंने बोला हो 1-2 दिन ऑफ करें। डाइट के अंदर आपने क्या करना है, चिकन सूप,
अगर आप चिकन सूप पी सकते हैं दैट इज इंपॉर्टेंट, क्योंकि चिकन सूप के अंदर विटामिन्स एंड मिनरल्स होते हैं। इसके साथ साथ आपकी बॉडी हाइड्रेट में जाती है। सो हाइड्रेशन बहुत जरूरी है, क्योंकि यू हैव टू कीप योर बॉडी हाइड्रेटेड। अक्सर जब आप फ्लू होता है तो लोगों को पानी ज्यादा पीना पड़ता है, लोग पानी बहुत कम पीते हैं। उनको जितना ज्यादा फ्लूइड पिएंगे उतना उनके लिए बेटर है, उतनी जल्दी वो रिकवर करेंगे, जल्दी ठीक होंगे। सो सबसे पहले पानी, खाली पानी पीना बहुत जरूरी है। उसके साथ साथ एनीथिंग लिक्विड मील बहुत ही ज्यादा आपके लिए इफेक्टिव है। जैसे खिचड़ी है वो लिक्विड है, ज्यादा थिक फूड का इस्तेमाल कम करें, ज्यादा लिक्विड करें। खिचड़ी है, चावल की खिचड़ी बन सकती है, और अगर ब्राउन राइस की खिचड़ी बनी तो और आपके लिए अच्छा है। उसके साथ डेफिनेटली आपने नमक और तेलों का इस्तेमाल ध्यान से करना है, सादा बनना चाहिए। येलो दाल होती है जो लेंटल, उसका सूप, मतलब है कि उसको रोटी की जगह आप उसका सूप इस्तेमाल करें। एक कटोरी की जगह बड़ा बॉल का इस्तेमाल करें, उसके अंदर वो खा सकते हैं। किसी भी दाल का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो चने की सब्जी है, उसका लिक्विड जो है पानी है वो पी सकते हैं। नमक वगैरह उसके अंदर ना हो, अक्सर लोग नमक बहुत ऐड करते हैं। ब्रॉथ वगैरह का इस्तेमाल कर सकते हैं। सो एक्चुअली लिक्विड इज समथिंग गोना गिव यू, आप तो एक तो आपकी बॉडी को डिहाइड्रेशन मोड से बाहर निकालेगी, आपकी बॉडी को हाइड्रेट रखेगी, जो बहुत जरूरी है। साथ में आपको विटामिन्स एंड मिनरल्स मिलेंगे। उसके साथ साथ आप जिंजर ऐड कर सकते हैं, गार्लिक ऐड कर सकते हैं, क्योंकि आपके बैक्टीरिया की ग्रोथ को कम करने में मदद करता है। एंटी बैक्टीरियल है, बैक्टीरिया और वायरसेस से आपको बचाता है। सो जो लोग ऑलमोस्ट लहसुन खाते हैं, गार्लिक का इस्तेमाल करते हैं एवरी डे, 70% लोग उनमें से बीमार नहीं होते, क्योंकि लहसुन के अंदर इतने बेनिफिट्स है कि वो आपको बीमार होने नहीं देते, क्योंकि एंटी बैक्टीरियल है और एंटी वायरस है, तो वायरस इफेक्ट नहीं करेगा आपकी बॉडी के अंदर। तो अक्सर हम लहसुन सीधा तो नहीं खाते, लेकिन अगर आप दाल सब्जी के अंदर, उसी सूप के अंदर लहसुन ऐड कर लेंगे, दैट विल बी हेल्पफुल बाय द वे। साथ में आप गर्म चाय, ये तो आपने सुना होगा बीमार आदमी चाय पीता है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चाय के अंदर शुगर का कंट्रोल करें, और वो चाय के अंदर अदरक ऐड कर सकते हैं, वहां पर जिंजर ऐड करेंगे। जिंजर टी इज गोना बी वेरी इफेक्टिव, क्योंकि चाय आपकी जो बॉडी के अंदर जो वायरस है, जो बैक्टीरिया की ग्रोथ है, उसको कम करता है, और दैट इज इंपॉर्टेंट। और जैसा कि अगर आप चाय पत्ती मेक श्योर डीकैफिनेट हो, कॉफी वगैरह का इस्तेमाल ना करें, क्योंकि कैफीन जो है आपकी बॉडी को डिहाइड्रेट करती है। तो चाय आपकी बॉडी को इतनी डिहाइड्रेट नहीं करती, क्योंकि चाय के अंदर कैफीन नाम मात्र के बराबर है, बहुत ही थोड़ी होती है। अनलेस आप 10 कप चाय पीते हैं, दैट्स डेफिनेटली नॉट गुड। 3 कप चाय, 2 से 3 कप गर्म चाय बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके साथ साथ आपको चाय में क्या होता है, डीकंजेशन। अगर आपका म्यूकस बना हुआ है, नाक के अंदर ब्लॉकेज हुई है, तो गर्म चाय आपके इस ब्लॉकेज को खोलने में मदद करता है, दैट इज अनदर प्लस। तो अक्सर हम इसके दौरान हम इस्तेमाल करते हैं जब बीमार होते हैं। हनी, शहद का इस्तेमाल करें, ऑलमोस्ट 1 से 3 चम्मच का इस्तेमाल कर सकते हैं। चाहे इसको पानी में डाल लो, लेमन स्क्वीज कर लो, लेमन हनी वार्म वाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं, या उस शहद को जस्ट सीधा आप खा सकते हैं, और जिससे आपका अगर सोर थ्रोट है उसमें रिलीफ मिलेगी, क्योंकि आपके एक तो कफ कम होगा, और दूसरा आपकी सोर थ्रोट से भी आपको रिलीफ मिलेगी, क्योंकि उसके अंदर एंटी बैक्टीरियल है। सेम अनार का जूस आपको काम करेगा, या अनार आपको फ्रेश अनार खा सकते हैं इन फ्रूट के अंदर, और साथ में आप सेब का इस्तेमाल कर सकते हैं, एप्पल कर सकते हैं। तो अनार और एप्पल का आप फ्रूट खा सकते हैं बिना उसके अंदर सॉल्ट वगैरह ऐड किए हुए, या अनार का जूस पी सकते हैं जो कि एंटी बैक्टीरियल है, एंटी वायरल है, जो आपके इन्फेक्शन से रिकवरी में मदद करता है। अगर आपका ब्लड ड्रॉप हो रहा है उसके दौरान, तो उसको में आपके हीमोग्लोबिन को भी इंक्रीज करता है बेसिकली, तो विच इज इंपॉर्टेंट। उसके साथ आप कोकोनट वाटर, नारियल पानी पी सकते हैं, नारियल की गिरी का इस्तेमाल कर सकते हैं, दैट इज अनदर इंपॉर्टेंट। उसके अंदर इलेक्ट्रोलाइट से आपको हाइड्रेट रखेगी। सो बेसिकली लिक्विड डाइट इज समथिंग यू कैन हैव, और मैं बता रहा हूं कि दिस इज गोइंग टू बी वेरी सिंपल वे। अगर आप जितना मर्जी चिकन खा रहे हैं, आप अंडे खा रहे हैं, आपकी डाइट बहुत जबरदस्त है, तो आपको वहां पर थोड़ा होल्ड करना पड़ेगा। आप जस्ट गिव योर बॉडी ब्रेक, क्योंकि आपकी बॉडी को ब्रेक चाहिए, रेस्ट चाहिए इसके दौरान। डोंट ट्राई टू फोर्स योर बॉडी टू वर्कआउट, डोंट ट्राई टू फोर्स योर बॉडी टू ईट प्री वर्कआउट और वे प्रोटीन। उसके दौरान आपने सप्लीमेंटेशन बंद कर दी। मैं बताना चाहता हूँ कि 1 हफ्ते पहले मैं भी बीमार हुआ था। मैं जब इंडिया से आया था, तो मुझे शायद एयरपोर्ट में आपको मालूम है तरह तरह के लोग आते हैं, आपकी काट होती है, इसको रोल करते हैं, आपके हाथ लगते हैं। शायद मेरा हाथ लगा, और वो हाथ मैंने शायद अपने फेस पर कहीं पर लगाया, जिससे मुझे फ्लू मिला ऑलमोस्ट। जब मैं घर में आया तो आई फील लाइक कि मैं ठीक नहीं हूँ,
और तब मुझे एक दिन परहेज करना पड़ा, मुझे ध्यान रखना पड़ा। लेकिन मेरा जो फीवर हुआ साथ में, लेकिन मैं 2 दिन के अंदर रिकवर हो गया ऑलमोस्ट। लेकिन फिर भी मैंने चेकअप कराया तो मेक श्योर कि ऐसा फ्लू तो नहीं है, क्योंकि बिकॉज आई हैव अ वेरी लिटिल बेबी। तो घर में 6 हफ्ते की 7 हफ्ते की बेबी थी, और मैंने मेक श्योर कि मैं बेबी बीमार ना हो। तो इसलिए इट्स इंपॉर्टेंट, क्योंकि जब आप घर के अंदर हैं तो अगर आप बीमार हुए, आपको कोई फ्लू या इन्फेक्शन हुई है, तो उनमें से 90% चांसेस होते हैं कि आपके घर के दूसरे मेंबर को पास होगा। Until unless you are taking precautions like अपना हाथ धोते रहें, फ्रिज खोला हाथ धो दें, पेस्ट का इस्तेमाल किया, जब भी आप किसी को लिफ्ट कर रहे हैं, इवन फोन सेल फोन है, टेलीफोन है, घर का रिमोट कंट्रोल है, लैपटॉप है, तो ऐसी चीजें हैं जो शेयर करते हैं घर में आपके ब्रदर, आपके फैमिली मेंबर, तो उसमें ध्यान रखें यू पैसिंग लॉट ऑफ बैक्टीरिया। सो उनमें से चांस होता है 90% लोग सिक हो जाते हैं। सो अगर आप थोड़ी दूरी रखें इस चीज़ों के अंदर तो बचा जा सकता है। लेकिन क्या होता है कि अगर आप एक ही बेड पर सोते हैं, सो काफ़ी चांसेस है वहाँ पर इन्फेक्शन पास होने के। अगेन सो ये आपको वहाँ पर ध्यान रखने की ज़रूरत है। अगर आपको कुछ हुआ है तो मेक श्योर यू चेंज योर डाइट प्लान। तो इसका मतलब है कि आप 1-2 दिन के अंदर रिकवर हो। अगर आप ध्यान नहीं देंगे, सेम वैसे शुगरी फूड, सॉल्टी फूड, अचार वगैरह चलता गया आपकी डाइट के अंदर, फ्राइड फूड खाते गए आपने, और दवाई ले ली साथ में, इट्स नॉट गोना वर्क। दवाई आप साथ कर रहे हैं, साथ में आप गलत खाई जा रहे हैं, तो क्या होगा, आपका 2 से 5 दिन, 6 दिन, 7 दिन तक बुरा हाल रहेगा, फिर जाकर रिकवर होंगे। तो थोड़ा सा ध्यान रखें, इसको टैकल कर सकते हैं। मैंने आपको जो लॉन्ग लिस्ट दी है डाइट की, वो आप ध्यान रखिए, उसमें आप चेंज कर सकते हैं। बाकी जिम में ऑफ रखें। जिम डोंट वरी, अगर आप ये सोचते हैं कि 3 दिन 4 दिन अगर जिम नहीं गए, आप बुखार रहा, आपको बीमार रहे हैं और आप वीक महसूस कर रहे हैं, ऐसा नहीं होता। ये मेंटली है, फिजिकली आप नहीं होंगे। आप ऐसा नहीं हो कि आपके साइज कम हो गया, ऐसा नहीं हो कि आपकी कटिंग खत्म हो गई, ऐसा नहीं हो कि आपने इतनी सालों की मेहनत आपकी 4 दिन में खत्म हो गई, ऐसा नहीं होता। जब आप महीनों का गैप रखते हैं तब फर्क पड़ता है, दिनों के हिसाब से कुछ नहीं होता। 4 दिन का एक आपके लिए वेकेशन ब्रेक हो गया, तो जब आप दोबारा जिम जाएंगे आपको और अच्छे रिजल्ट आएंगे, क्योंकि हमेशा 90% से ज्यादा चांसेस यही होते हैं कि बुखार और इस फ्लू के ब्रेक के बाद यू गेन मोर, नॉट वेट, यू गेन मोर स्ट्रेंथ, यू गेन मोर रिजल्ट्स बेसिकली। सो ऑफ कोर्स आपको पॉजिटिव चीज भी है, तो कभी दिमाग में ये ना रखें, कोई आपको बोलेगा अरे वीक लग रहा है, वीक नहीं लग रहा है, बिकॉज तो आप वीक दिख रहे हैं, बेसिक है नहीं, क्योंकि आपके फेस पर आपका बुखार दिखता है, आंखों में वो आपका दिखता है कि आप बीमार हैं, आपके नाक से दिखता है, तो वो अलग बात है। लेकिन अगर आप सोचें आपके बाइसेप्स कम हो गए, आपकी चेस्ट कम होगी, साइज कम हो गया, ऐसा नहीं होता। सो अगर ऐसा कुछ आपको कोई लगता है तो वो साइकोलॉजिकल आप महसूस कर रहे हैं, लेकिन ऐसा नहीं होता। बुखार बीमार होने के बाद जब 4-5 दिन बाद जिम जाते हैं आप, तो ऑलमोस्ट आप 3 से 5 दिन के अंदर दोबारा वैसे ही हो जाते हैं जैसे आप थे अच्छे। So it's just getting again blood flow and supplying all the nutrients in your target muscle, you look same. So अब ये मेरे एक इंफॉर्मेशन थी, मैं बताना चाहता हूँ। बहुत लोग पूछते हैं कि हमें बताएं, हमें कोल्ड, कफ और ऐसी चीज़ों के दौरान क्या करना चाहिए, और ये मैं आपको कुछ टिप्स है, आप होप इस पर ट्राई करें। और ये कॉमन चीज़ें हैं, जब भी कभी हो आप अपने आप को ब्रेक दें, और ये न्यूट्रिशन चार्ट जो आपने डिस्कस किया है, पॉइंट्स, की पॉइंट्स, उसके ऊपर फोकस करें। You'll be fine in 2 days. Take care guys, I love you all. Bye.